बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। गाड़ी है GLI 1300 सीसी, मैनुअल गियर वाली गाड़ी है, 10-12 मॉडल है। वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। अब इस गाड़ी के अंदर मसला ये था जनाब कि गाड़ी का पिकअप नहीं था, गाड़ी की एवरेज नहीं थी और गाड़ी जो है वो थोड़ी सी चढ़ाई पर भी जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ोर लेती थी और पिकअप कुछ इस तरीके से नहीं था कि मतलब आपने एक्सीलेटर पूरा दे दिया है, पाँव फुल दबा दिया है और गाड़ी जो है वो उसने को 1-2 सेकंड के बाद पूरी रेस पकड़ना शुरू की। अब इस गाड़ी को जो है वो हमने भाई को कहा कि भाई हम इस गाड़ी की इंजन ट्यूनिंग करेंगे, इतने टाइप की ट्यूनिंग है और आपकी गाड़ी को जो है वो ये ट्यूनिंग सूट करती है। ये हमें कैसे अंदाज़ा हुआ कि ये ट्यूनिंग सूट करती है, क्योंकि हमने जो है वो गाड़ी की पूरी पहले हिस्ट्री चेक की। हिस्ट्री से मुराद है कि भाई से सारी चीज़ें पूछी, क्योंकि इस गाड़ी को जो है वो जनाब CNG लग के उतरी हुई थी। अब आपने ये चीज़ ज़हन में रखनी है कि CNG लग के उतरी हुई थी। खैर जब हमने काम शुरू कर दिया फिर भाई ने बताया कि यार मैंने इस गाड़ी की इंजन ट्यूनिंग करवाई है, ये देखें थ्रॉटल इसकी वॉश है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ कि ये देखें इसके प्लग जो हैं वो बिल्कुल जेन्युइन और नए डले हुए हैं। सिर्फ यहाँ तक इसका काम हुआ है, प्लग नए डाल दिए गए और थ्रॉटल को जो है वो टाकी मार दी गई, स्प्रे मार दी गई या धो दिया गया और बस, ठीक है। अब आप कोशिश किया करें कि यार जो है वो खुद जाके ना बताया करें कि गाड़ी का ये काम कर दें, ठीक है, बल्कि गाड़ी का मसला बताया करें। अब इस गाड़ी का जो है वो हमने भी इंजन ट्यूनिंग रिकमेंड की, ये चीज़ें हमने ज़ाहिर चेक करनी थी ज़रूर, ये चीज़ें चेक की। उसके बाद जो है वो जनाब इस गाड़ी की हमने इसके अलावा क्या चीज़ें चेक की हैं, क्या खोला है, क्योंकि इस गाड़ी को CNG लग के उतरी थी। खैर इस गाड़ी का जनरेटर खोला था क्योंकि इस गाड़ी की जो है वो जनाब EPS की यानी इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग की जो है वो लाइट आती थी, जनरेटर जो है वो वोल्टेज कम बना रहा था, तो इसलिए जो है वो इसका जनरेटर खोला। जनरेटर जो है इसका सर्विस करवा देंगे, इसके जो है वो कार्बन वगैरह होते हैं वो लगेंगे, खैर ये सेट हो जाएगा। फ्यूल फिल्टर जनाब खोला है हमने, उसके अलावा खोला है इसका ऑक्सीजन सेंसर, क्योंकि इस गाड़ी को जनाब CNG चल रही थी और CNG पर चलने की वजह से जनाब इसका ऑक्सीजन सेंसर जो है ये बिल्कुल फारिग हो गया, फूल चुका हुआ है बाकायदा, ठीक है। अब डाटा स्ट्रीम वगैरह अगर चेक करें तो वीडियो खैर लंबी हो जाती है, लेकिन मैं आपको देसी तरीके से बता देता। कोई सेंसर खोल के देखा तो सेंसर जनाब फूला हुआ है, एक साइड को जो है वो बल्कि टेढ़ा हो चुका हुआ है, क्योंकि जब CNG चलती है ना तो सेंसर वगैरह बंद होते हैं, वो डायरेक्ट ही चल रही होती है और सेंसर जो है वो डेड हो जाते हैं। सेंसर इसका जो है वो यूज़ काबिल लगेगा। उसके बाद जो है वो जनाब ये देखें इसका है ये स्ट्रेनर, जो जाली होती है ना फ्यूल फिल्टर की, ये वो है, ये देखें बिल्कुल बंद है, ब्लैक हो चुकी हुई है और बंद है। ये इसका फ़िल्टर भाई बता रहे थे जनाब इतने किलोमीटर, मतलब कि ये 1,10,12,000 किलोमीटर चल चुका हुआ है, इस दौरान ये खुला ही नहीं है। जबकि कंपनी रिकमेंड करती है कि जनाब इसको 80,000 रुपये चेंज कर दें, चलें 80 नहीं लाख में ही चेंज कर दें। अब इस फिल्टर की अंदर से कंडीशन चेक करें, बगैर अभी कोई स्प्रे वगैरह मारे इस तरह से अंदर से कीचड़ गारा निकल रहा है। अब आप सोचें कि यार इस तरह का अगर फ्यूल जो है वो आगे इंजेक्टर्स को जाएगा, यानी इस तरह के फ़िल्टर के अंदर से होके जाएगा। हालांकि हमने इसको खोलने से पहले फ्यूल प्रेशर गेज लगाई थी, प्रेशर इसका 40 से ऊपर आ रहा था, लेकिन 40 पर लेट जाता था। एक होता है इंस्टेंट प्रेशर कि आपने जैसे ही सल्फ लगाया प्रेशर फुल ऊपर जा रहा है, लेकिन इसका लेट जाता था। ज़ाहिर है जब प्रेशर लेट बनेगा पूरा तो गाड़ी जो है वो जनाब पिकअप भी जो है वो लेट ही देगी। तो इसलिए जो है वो इस फिल्टर का हमने जब रेट पता करवाया तो ये जनाब तकरीबन 14 से 15,000 रुपये का मिल रहा था और भाई कह रहे थे कि यार मैं फ़िलहाल इतना ख़र्चा करने के मूड में नहीं हूँ, लेकिन इसी का ही जो है वो आप कोई ना कोई हल कर दें। तो हल इसका है, खैर ये सर्विस हो जाता है। इसको पेट्रोल के साथ पहले वॉश कर लेंगे अच्छे तरीके से, उसके बाद जो है वो पेट्रोल के साथ जितना मर्जी कर लें। इसके लिए नासा स्प्रे नहायत ज़रूरी है, ये याद रखिएगा। नासा स्प्रे कम अज़ कम जो है वो बड़ी वाली जो है वो 2 आपके पास होनी चाहिए। पहले पेट्रोल के साथ अच्छे तरीके से वॉश करें, उसके बाद जो है ये भी वॉश होगा स्प्रे के साथ, ज़ाहिर थ्रॉटल भी होगी, तो 2 स्प्रे जो है वो कम अज़ कम बड़ी चाहिए होती हैं नासा की। खैर इसको पेट्रोल के साथ जनाब वॉश करते हैं। अब ये देखें हम ऊपर से, ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ कि बिल्कुल साफ़ पेट्रोल डाल रहे हैं और नीचे से जो है वो अंदर से पंप वाली जगह से मैं आपको दिखाता हूँ कि बिल्कुल ऊपर से साफ़ पेट्रोल जा रहा है और अंदर से जो है वो बिल्कुल कीचड़ गारे की तरह पेट्रोल आ रहा है। और हम इसको इतनी देर तक वॉश करेंगे कि जब तक जो है वो सामने, मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा थोड़ा सा इसको रोक के, कि बिल्कुल जब सामने से जो है वो साफ़ पेट्रोल नहीं आ जाएगा तब तक जो है वो इसको हम वॉश करेंगे। उसके बाद जो है दोबारा इसको नासा स्प्रे के साथ भी अच्छे तरीके से वॉश करेंगे। जब ये सर्विस हो जाएगा तो जनाब इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से गाड़ी पिकअप भी पूरा लेगी और गाड़ी की एवरेज भी सेट होगी, ठीक है जी। इसको ऐसे साइड से हल्की हल्की चोट लगाइए, क्योंकि यही तरीका है इसको सर्विस करने का, क्योंकि ये चीज़ सील्ड होती है। कुछ दोस्त ये वाला पीस जो है ना चेंज भी कर देते हैं,
और वो जो पाइप ये ब्लैक आपको नज़र आ रहा है उसके ऊपर जो है वो सुई गैस वाले क्लम्प चढ़ा देते हैं, लेकिन वो नुकसानदेह है भाई, उससे गाड़ियाँ जो है वो लॉन्ग स्टार्टिंग का मसला पैदा कर देती हैं। दूसरा जो है वो आप जाके खुद ये ना कहा करें कि भाई गाड़ी की इंजन ट्यूनिंग कर दें या ब्रेक कर दें या क्लच कर दें। गाड़ी का जो है वो प्रॉपर फॉल्ट जो है वो बताया करें कि यार मेरी गाड़ी के अंदर मसला ये आ रहा है, इस मसले को जो है वो आपने हल करना है। फिर जो है वो बंदा आपको रिकमेंड करेगा कि यार इसका इंजन ट्यूनिंग होने वाली है, इसको स्कैनर लगेगा या क्या काम होगा। ठीक है, तो इसी तरह से ज़ाहिर है भाई ने भी जो कहने लगे कि यार जाके मैंने इसे कहा था ट्यूनिंग कर दें, तो ज़ाहिर है उन्हें जो समझ आया उन्होंने अपने हिसाब से ट्यूनिंग कर दी। तो इन्होंने जो है वो हमें खैर आके मसला बताया, मैंने खैर मसला पूछा भी पूरे तरीके से, तो अच्छे तरीके से उनका मसला, पहले उनकी हिस्ट्री पूछी, गाड़ी को चेक किया और मुझे अंदाज़ा हो गया कि इसको CNG लगी थी। मैंने बाकायदा भाई से पूछा कि यार इसको CNG लगी थी, कहने लगे हाँ यार CNG लगी थी, लेकिन अभी जो है वो मैं उतरवा आया हूँ, क्योंकि CNG जो है वो निरे मसले ही हैं और उसका गाड़ी को कोई रत्ती बराबर फ़ायदा नहीं है बल्कि नुकसान है। गाड़ी के काम ही ख़त्म नहीं होते और गाड़ी का इंजन भी तबाह हो जाता है। कभी सेंसर, ऑक्सीजन सेंसर ख़राब, कभी मैफ सेंसर जो ऊपर लगा होता है, मैफ होता है एयर क्लीनर के पास, वो ख़राब। इस तरह के जो है वो मसले मसाइल चलते ही रहते हैं। तो इसलिए कोशिश किया करें कि ये वाला फ़िल्टर जो है इसको तकरीबन 20-30 हज़ार किलोमीटर के बाद ज़रूर एक दफ़ा सर्विस करवाया करें। नॉर्मल जो है वो आप इंजन ऑयल के साथ जो है बेशक थ्रॉटल सर्विस करवा लें, हल्की फुल्की इसके प्लग वगैरह चेक करवा लें, गाड़ी के मसला नहीं है। लेकिन ये वाला फ़िल्टर जो है इसको 20-30 हज़ार किलोमीटर के बाद ज़रूर एक दफ़ा सर्विस करवाया करें, गाड़ी जो है वो बिल्कुल हल्की फुल्की रहेगी। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह जो है फ़िल्टर करने के बाद ये इसकी जो है वो ये देखें कंडीशन निकली है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल साफ़ हो गया था, अंदर से स्प्रे से, पेट्रोल से अच्छे तरीके से वॉश किया है और अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी के जो है वो ये करने के बाद मसले बिल्कुल हल हो गए हैं। पिकअप पूरा है, एवरेज इंशाल्लाह गाड़ी अच्छी देगी। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।